वेलकम बैक इन द न्यू वीडियो इन कुचनियाकर। आई होप आप सभी खैरियत से होंगे। मेरी एक वीडियो में एक प्यारे से व्यूअर ने एक कमेंट किया कि व्हाट द इनसाइड बुलेट, इस पे एक वीडियो बनाओ। हमने बहुत ज़्यादा भागदौड़ की, इधर उधर फैमिली हमने ढूंढ ली बुलेट और उस पर की है एक वीडियो शूट के इसके अंदर क्या होता है। आपसे गुजारिश है कि आप कहीं पे भी ऐसा कुछ भी ट्राई करने की कोशिश मत करना, क्योंकि ये काम रिस्की हो सकता है। आपका काम बनता है कमेंट में बताएं और करने के लिए भाई हाजिर है। आप बस कमेंट कर दीजिएगा और जो कहेंगे आप वो आपका बाय करेगा। तो नए वीडियो को लाइक करें और हम वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। मिलते हैं हम आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना रखिएगा ख्याल, दुआ में रखिएगा याद। और हाँ, आप ऐसा कहीं पे भी ट्राई करने की कोशिश मत करना, क्योंकि ये काम बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय। हाँ, लाइक कर देना प्लीज़, आपके भाई का चैनल है।